कुरान का माह कुरान का कारी कुरान का हाफि जो कुरान को सीखता है कुरान की तलीम हासिल करता है और अपने आप को मसाजिद और मदारस की सफ़ों पर बैठाता है कुरान सीखता है और बड़े शौक़ और क़ से कुरान की तालीम को अपने दिल में जगह देता है मेरे नबी ने फरमाया आखिर वो इसमें माहिर बन जाता है एक कारी बन जाता है अच्छे तलफ़ के साथ उसकी अदायगी करता है कुरान बड़े लहन में पढ़ता है बड़े प्यारी आवाज़ में पढ़ता है उसकी फजीलत इस तरह है कि अल्लाह रब्लम कल क्यामत के रोज़ उसे अपने मौकर मुआज़ फ़रिश्तों की मीत और रफाकत अता फरमाएंगे ये उस माहिर कुरान वाले की बात है जो कुरान के केलूम पे दस्तरस हासिल करता है कुरान पढ़ने पर अबूर हासिल करता है कुरान अच्छी आवाज़ में पढ़ता है और मेरे अज़ीज़ भाइयों सच्ची बात है आज कोई सोशल मीडिया पर कोई क्लिप नज़र आता है कोई कुरने करीम बच्चा कोई बड़ा अच्छी आवाज़ में कुरान पढ़ता हो दिल में एक एहसास उभरता है एक क़ उबरता है एक तमाह उबरती है कि हमारे बच्चे भी इस तरह कुरान पढ़ें और इस अच्छी प्यारी आवाज़ में कुरान पढ़ें लेकिन मेरे अज़ीज़ भाइयों इसी हदीस का ही दूसरा हिस्सा सुनिए कि ये बात अपनी जगह पे ौक़ और शौक़ उबरता है होना चाहिए आपको भी होना चाहिए मुझे भी होना चाहिए हर मुसलमान को होना चाहिए लेकिन मेरे अज़ीज़ भाइयों दिल में ये भी बात आती है कि मैं तो इतने उम्र का हो गया हूँ मेरी उम्र तीस चालीस पचास साठ साल हो चुकी है मुझे कुरान पढ़ना भी नहीं आता मुझे कुरान के तलफ़ की अदायगी भी नहीं आती मैं क्लास में बैठा बड़ा अजीब लगूँगा तो मेरे नबी की बेसत का मकसद किस तरह पूरा होगा तिलावत आयात और तिलावत कुरान को सिखाना उसका मकसद कैसे हासिल करेंगे मेरे अजीज़ भाइयों इस मकसद को हासिल करने के लिए शर्म की ज़रूरत नहीं होती और ये एहसास नहीं होना चाहिए कि मैं कैसा लगूंगा रिसालतम वसल्लम से सीखने वालों में आपकी आप बैत करने वालों में बड़ी बड़ी उम्र के लोग भी थे बच्चे भी थे जवान भी थे और बलूगत की पक्की उम्र के लोग भी थे हर उम्र के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत को इख्तियार किया है मेरे नबी ने फरमायादी कुरबान जो शख्स कुरान को पढ़ता है कुरान को सीखता है, है। कुरान पढ़ते हुए कुरान सीखते हुए उसकी ज़बान अटकती है कारी उसको कुरान पढ़ाते हैं, उस साथ उसका तलफ अदा करवाना चाहते हैं और उसका अच्छा मखरज निकलवाना चाहते हैं एक मरतबा पढ़ाया दूसरी मरतबा पढ़ाया तीसरी मरतबा पढ़ाया बीसियों मरतबा पढ़ा दिया लफ सुबह पे नहीं चढ़ता परेशान मत होइएगा मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेसत का मकसद ही ये है कि कुरान को सिखाना है आपकी जुबान पे कुरान को चढ़ाना है आप इसमें मेहनत करते जाएं। आपने फरमाया जो कुरान को पढ़ता है और कुरान पढ़ते हुए उसमें अटकता है वह और कुरान के सही तफ़ निकालना उसके लिए मुश्किल होता है फल अजरान। मेरे नबील वसलम ने फरमायाल उसको दोहरा अजरअा फरमाएंगे किस बिना पे कि वो मेहनत कर रहा है मेहनत करने के बावजूद कुरान उसकी जुबा पे नहीं चढ़ रहा इस बिना पे अल्लाह उसको दो राज फरमाएंगे